بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں, میں عمران خان ہوں. آج 9 مئی کا دن ہے اور شکر ہے کہ بہت بڑے ہنگامے کے بغیر یہ دن گزر گیا, تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے. گرفتاریاں ہوئی ہیں, پولیس نے لاٹھی چارج بھی کیا ہے اور کچھ جگہوں کے اوپر جو ہے وہ بندوں کو پکڑ کے اندر بھی ڈالا ہے, کچھ جگہوں پہ جو ہے وہ پکڑ دھکڑ ہوئی اور پھر لوگوں کو چھوڑ بھی دیا گیا. ایسی اطلاعات جو ہے وہ پاکستان کے مختلف علاقوں سے آتی رہیں, اسپیشلی پنجاب سے, اسلام آباد سے, یہاں سے یہ اطلاعات زیادہ آئی ہیں, سندھ سے بھی آئی ہیں اکا دکا. اب خیبر پختونخوا میں اپنی حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی, تو وہاں پہ تو آبویس ہے کہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی تھیں, لیکن بیرسٹر گوہر کو حراست میں لینے کی کوشش کی پولیس نے اور پھر کارکنوں نے وہاں پہ احتجاج کر کے پولیس کو چھوڑنے پر مجبور کر دیا. ریحانہ ڈار صاحبہ جو ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا, کچھ تصاویر ایسی گردش کر رہی تھیں پولیس کی گاڑی میں وہ دکھائی دیں, اور پھر پولیس نے بعد میں دعویٰ کیا کہ ریحانہ ڈار صاحبہ کو اور ڈار فیملی کی ایک بیٹی ہے عروبا, ان کو بھی جو ہے وہ پہلے گرفتار کیا گیا تھا, لیکن پولیس نے یہ دعویٰ کیا کہ ان کو ان کے گھر کے پاس چھوڑ دیا گیا ہے, وہ اب گرفتار نہیں ہے. تو یہ ہم مناظر دیکھ رہے ہیں بار بار صبح سے لے کے اب تک. پاکستان تحریک انصاف نے بھی ریلیاں نکالی پورے پاکستان کے اندر, جگہ جگہ سے مناظر آ رہے ہیں اور کئی جگہ پہ زیادہ لوگ نکلے, کئی جگہ پہ کم لوگ نکلے, مناظر جو ہے وہ رات گئے تک آتے رہیں گے. ابھی جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو لگ بھگ 8 بجنے والے ہیں رات کے, اور پاکستان تحریک انصاف نے 9 مئی فالس فلیگ آپریشن کے نام سے رات 8 بجے ایک آفیشلی انہوں نے ایک سوشل میڈیا کے اوپر پروگرام کرنے کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے. اس پہ تحریک انصاف کے آفیشیل پیج پہ کہا گیا ہے کہ جوائن اس ٹو نائٹ فار اوور 3rd اسپیشل شو آن دا ریئلٹی آف 9 مئی فالس فلیگ آپریشن. 9 مئی 2024 کو جمعرات کو 8 بجے رات کو ہوگا. اب اس میں جو اہم ترین پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ شرکت کریں گے, بیرسٹر گوہر ہیں, عمر ایوب ہیں, علی امین گنڈا پور ہیں اور شبلی فراز ہیں, جبکہ اس کے بعد جو ہے وہ اور بہت سارے لوگ ہیں, حلیم عادل شیخ صاحب ہیں, قاسم زوری صاحب ہیں, اور پھر حماد اظہر صاحب, اور اپ ٹو سو آن نیچے کافی زیادہ اور بھی لوگوں کے نام اور چہرے جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. اس میں کچھ صحافی بھی ہیں جن میں صابر شاکر ہیں, وہ بھی اس کے اندر شامل ہو رہے ہیں, اور اس میں وہ بتائیں گے کہ وہ اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں اور کیا چیزیں وہ پبلک کے سامنے رکھیں گے. بہرحال یہ ایک شو ہے جو پاکستان تحریک انصاف کرنے جا رہی ہے. دوسری جانب 9 مئی کی مذمت کے لیے پی ایم ایل این نے اور کچھ اور گروپس نے بھی مظاہرے کیے مختلف جگہوں پہ, اسکولوں کے طلبہ کو بھی نکالنے کی کوشش کی گئی, لیکن بہت عجیب چیز یہ ہوئی کہ جو طلبہ تھے انہوں نے عمران خان زندہ باد کے نعرے لگانا شروع کر دیے, ہاتھوں میں ان کے بینر اور پوسٹر پکڑے ہوئے تھے 9 مئی کی مذمت کے, اور وہ نعرے عمران خان زندہ باد کے لگا رہے تھے. یہ بہت عجیب چیز ہم نے دیکھی. اس کے علاوہ ہم نے جو ہے وہ کچھ مناظر دیکھے جہاں پہ لبرٹی چوک میں اداکارہ ریشم نے ایک ویڈیو ریکارڈ جاری کیا تھا کہ 5 سے 7 بجے شام کو وہ لبرٹی چوک میں موجود رہیں گی. میں نے ابھی وہاں پہ جو جرنلسٹ موجود ہیں انس گوندل صاحب, میں نے ان سے رابطہ کیا, ان سے میں نے پوچھا کہ مجھے سچویشن بتائیں. انہوں نے کہا جی 12 مسیحی برادری کے افراد وہاں پہ موجود ہیں لبرٹی چوک میں, 12 افراد مسیحی برادری کے آئے, اور اس کے علاوہ کوئی 40 سے 50 افراد جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے تھے, اور اداکارہ ریشم وہاں پہ نہیں پہنچیں, اور ابھی تک تو یعنی 7:45 تک تو وہ نہیں پہنچیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا جی ایک بزرگ آئے تھے وہاں پہ جو عمران خان زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے, پولیس ان کو وہاں سے گرفتار کر کے لے گئی ہے. یہ ہے جی لبرٹی چوک جو لاہور میں سیاست کا ایک گڑھ بنا رہا بڑے لمبے عرصے تک, وہاں کی آج کی کارروائی. اور اس پہ کچھ سٹیٹمنٹس آئے ہیں وزیر اعظم پاکستان کا بھی, آئی ایس پی آر کا بھی, پاکستان تحریک انصاف کے بھی, تو یہ سارے سٹیٹمنٹ اور چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سب سے پہلے شہباز شریف صاحب نے ایک سوال پوچھا, انہوں نے کہا کیا وجہ ہے کہ 1 سال گزرنے کے باوجود 9 مئی کے مجرموں کو سزا نہیں مل سکی. یعنی بہت انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ایک معاملے کو, اور انہوں نے اس کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار کیا وزیراعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے. انہوں نے کہا کہ 1 سال گزرنے کے باوجود 9 مئی کے مجرموں کو اب تک سزا نہ مل سکی, ان کو کٹہرے میں نہ لایا جا سکا, ان کو آئین اور قانون کے مطابق سزائیں نہ مل سکیں, اور یہ وفاقی کابینہ کا ایک خصوصی اجلاس تھا جس سے شہباز شریف صاحب بات کر رہے تھے. تو ناظرین اس میں ایک اور کاؤنٹر کوسچن ہے کہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا تھا اس کو بھی آج 10 سال مکمل ہونے والے ہیں, تو وہاں ملزمان کو آج تک سزا نہیں مل سکی اور کوئی انصاف نہیں ہوا, اس پہ وزیراعظم پاکستان کیا کہتے ہیں؟ اور کرپشن کے کیسز ہیں اسی خاندان کے, وہ ایک ایک دہائی سے زیادہ چلتے رہے ہیں, اس کے اوپر آج تک ان کو کبھی جلدی نہیں ہوئی کہ ان کیسز کا ابھی تک فیصلہ کیوں نہیں ہوا. بے نظیر بھٹو صاحبہ کے قتل کے معاملے کا آج تک کیا بنا, کس کو سزا ہوئی, معاملہ کہاں پہنچا, اس کے بارے میں بھی آج تک پتہ نہیں چلا. ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف عدالت اب دے رہی ہے, لگ بھگ 50 سال گزرنے والے ہیں, اب جا کے عدالت انصاف دے رہی ہے ذوالفقار علی بھٹو کے قتل پہ. تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ وہاں پہ انصاف ملنے میں اتنی تاخیر ہو گئی, تو یہاں پہ شہباز شریف صاحب کو جلدی ہے, لیکن اگر جلدی ہے تو پھر
हो क्यों नहीं रहा, उसकी चंद वजूहात हैं। शबाशिफ साहब को यह बात समझनी पड़ेगी कि जो पंजाब पुलिस है उसकी कारकर्दगी की वजह से 9 मई के मामलात का फैसला नहीं हो पा रहा। अभी तक तो अदालतों में चलान तक पेश नहीं किए गए, यानी एक एक मुलजिम के ऊपर एक एक दर्जन मुकदमात ऐसे दर्ज किए गए कि सेम टाइम में वो मुलजिम या मुलजिमा 5-5, 6-6 शहरों में मौजूद है। यानी शाह महमूद कुरैशी साहब एक वक्त में वो कराची में थे, लेकिन उनके ऊपर 6 शहरों में मौजूदगी के उनके ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिए गए, रावलपिंडी भी, पता नहीं मियांवाली भी, लाहौर भी, कराची भी, जहां जहां मुल्तान भी, जहां जहां हो सकता था शाह महमूद कुरैशी के ऊपर मुकदमा दर्ज हो गए 9 मई के। इसी तरह जो सनम जावेद, आलिया हमजा है उनके ऊपर, यास्मीन राशिद साहिबा उनके ऊपर, यानी एक इंसान बहुत भी तेज चलता हो ना, बहुत भी तेज चलता हो, F-16 के अंदर भी जाए ना, तो तब भी वो इतनी सारी जगहों पे एक दिन में मौजूद नहीं रह सकता जितनी जगहों पे कार्रवाइयां डाल दी गई पंजाब पुलिस की जानिब से सिर्फ सियासी फायदे हासिल करने के लिए मुलजिमान के ऊपर। अब ये तो कमजोरी पुलिस की है ना, वो चालान जमा कर सके ना, वो सही तरह शवाहिद इकट्ठे कर सके ना, वो कोई सबूत फराहम कर सके, तो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन इंतहाई कमजोर थी। या तो इन केसेस को बनतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए सही तरह जो कानून शहादत है उसके मुताबिक सबूत इकट्ठे किए जाते, चलान पेश किया जाता अदालतों में और मुलजिमान को सजाएं दिलाई जाती, या फिर इन केसेस के जरिए से सियासी फायदे हासिल किए जाते और मुलजिमान को ज्यादा देर तक जेलों में रखने के लिए झूठे और बहुत सारी जगहों पर अलग अलग मुकदमात बनाए जाते। तो हुआ यह कि इसको सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया, उल्टा इसका नुकसान ही हो गया, लेकिन सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया और सारे केसेस का बेड़ा गर्क कर दिया झूठे केसेस दर्ज कर करके। यानी आप अंदाजा करें कि मरियम नवाज की जब नई नई हुकूमत आई तो मैं जेल में था, तो मेरे ऊपर एक मुकदमा एक और डाल दिया कि मैं बम बना बना के पुलिस वालों को मार रहा हूं, बम बना बना के सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक कर रहा हूं, यह मुकदमा मेरे ऊपर दर्ज है। तो मुकदमा तो खराब कर लिया उन्होंने, वो जज भी हंस रहे थे। तो इस तरह के जाली मुकदमे बनाए कि जजेस वहां पे हंसते हैं। अब जजेस जो हैं वो बाद का फैसला दे देते हैं, बाद का थोड़ा लंबा हो जाता है मामला, लेकिन अगर तो लोगों को कटहरे में लाकर और सजा दिलवानी है जिन लोगों ने वाकई में जुर्म किया है, तो फिर ये सारा कुछ जो पुलिस ने किया है इसके लिए सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबल पुलिस है। PTI ने कुछ सवाल उठाए, उन्होंने कहा जी कौन कौन है जो अकाउंटेबल हुआ, यानी ये काम अगर तो किया है कुछ लोगों ने और ये जलाओ घराव हुआ और ये सब कुछ हुआ जो नहीं होना चाहिए था, तो उस वक्त पुलिस क्या कर रही थी, इंटेलिजेंस इदारे क्या कर रहे थे, उस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस क्या कर रही थी, जो सिक्योरिटी मौजूद होनी चाहिए कंटोनमेंट में वो कहाँ थी। ये बड़े बड़े सवाल हैं जिनके जवाब हमें आज तक नहीं मिल सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी यही पूछती है और वो ये कहती है कि CCTV फुटेज कहाँ गई, यानी जो CCTV फुटेज है वो थ्रू आउट आप कभी भी कहीं भी जाएं आपको फौरन मिल जाती है। मुझे अच्छी तरह याद है जब एक कर्नल साहब शहीद हो गए थे चीफ सेक्रेटरी पंजाब की गाड़ी लगने से, तो ये वकुआ है सर्दियों का 2009 का, तो उस वक्त 2009 में CCTV कमाल काम करती थी, तो 14 साल के बाद तो और बेहतर होनी चाहिए थी, तो उस वक्त हमने फौरी तौर पे फुटेज से तमाम चीज़ें देख ली थी और जो है वो फैसला चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ आ गया था, यानी उनको हटाना पड़ा था। तो ये मामला जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सवालात में जान तो है। बहरहाल तहरीक इंसाफ ने भी एहतजाज किया है, दूसरी जानिब से भी लोगों ने जो है वो मुजाहरे किए हैं। अब आ जाए आप इस बात पे कि जो ISPR का स्टेटमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन पहले ये देख लें कि एक तहकीकत भी हुई थी निगरान हुकूमत के दौर में और वो तहकीकती रिपोर्ट जो है वो काबीना में पेश की गई, उसके मुताबिक जो है तहकीकती रिपोर्ट में कुछ इंकशाफात किए गए हैं और आज़म नज़ीर तारर ने काबीना के अंदर वो तहकीकती रिपोर्ट पेश की। उन्होंने कहा जी तहरीक इंसाफ 9 मई में बराह रास्त मुलव्वस है, जिसके बाद रिपोर्ट की रोशनी में वफाकी काबीना का कानून साजी करने का फैसला सामने आया है। और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि रिपोर्ट ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं ये ठीक नहीं है, और उनका कहना है कि बानी PTI से बहुत रियायत बरती गई है, उनके भांजे और बहनें भी 9 मई में मुलव्वस हैं, 9 मई केसेस का फैसला क्यों नहीं किया जा रहा, क्यों केस को मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचाया जा रहा। अच्छा, हुकूमत जो है ना उसके पास 9 मई के अलावा मुझे लगता है कोई और बयानिया मौजूद नहीं है। देखिए 9 मई एक ऐसा मामला है जिन लोगों ने जुर्म किया उनको सजा होनी चाहिए, लेकिन जिन लोगों ने जुर्म नहीं किया उनको बाइज्जत बरी होना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है उसको अपनी पॉलिटिकल कारकर्दगी पब्लिक के सामने लानी चाहिए। वो 9 मई के पीछे बार बार ना छुपे, यानी PMLN का कोई काम नहीं है, पीपल्स पार्टी का कोई काम नहीं है, वो अवाम की खिदमत करें, वो अवाम को रिलीफ दें और अवाम को बताएं कि वो अवाम की खिदमत करना चाहते हैं। जब उनसे कोई सवाल किया जाता है जवाब आता है 9 मई, जब कोई बात की जाती है जवाब आता है 9 मई। भाई 9 मई का मामला अदालतों के अंदर जेर समात है,
कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं या इन्वेस्टिगेशन करने वाले इदारे अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उसका जो निकलेगा वो निकलेगा। लेकिन ये हुकूमत हर वक्त 9 मई के पीछे छुपती रहती है। यानी हम ये देख रहे हैं कि पूरा इलेक्शन इन्होंने 9 मई पर रख के लड़ा, उसके बाद से लेकर अब तक कारकर्दगी के ऊपर जब भी कोई सवाल आता है ये 9 मई कहते हैं। गंदम स्कैंडल पे बात करो 9 मई का कहते हैं, गंदम के अंदर से कीड़े निकल आए 9 मई कहते हैं, गंदम भुसी हुई निकला है जानवरों को नहीं डाल सकते वो आप ये 9 मई की बात करते हैं। वो वीडियोज आज सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है जैसी गंदम इन्होंने इंपोर्ट कर दिए मुबैना तौर पर। अब पाक फौज का भी एक स्टेटमेंट है और तर्जुमान पाक फौज ने कहा है कि 9 मई के मनसूबा साजों और सहूलतकारों के साथ कोई समझौता नहीं होगा। ISPR ने कहा कि सानह 9 मई यौम सयाह पर अफवाज पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। पाकिस्तान की मुसल्ला अफवाज, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ सानह 9 मई पर होने वाली मुजरमाना कार्रवाइयों की शदीद मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि हमारी कौमी तारीख इस स्याह दिन सियासी तौर पर मुहर्रिक और ब्रेन वॉश्ड शरपसंदों ने एक बगावत की और जानबूझ कर रियासती इदारों के खिलाफ तशद्दुद का सहारा लिया। इन शरपसंद अनासर ने जानबूझकर रियासत की मुकद्दस अलामतों और कौमी विरसे से ताल्लुक रखने वाले मकामात की तोड़फोड़ की, जिसका मकसद मुल्क में खुद साख्ता और तंग नज़र इनकलाब लाने की कोशिश थी। ISPR के बयान में कहा गया कि पाकिस्तान की मुसल्ला फौज ने इंतहाई तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए तकरीबकारों और उनके सरगनों के साथ साथ इनकी मनसूबा साजों की घनौनी साजिश को नाकाम बनाया। इन शरपसंद अनासर का बुनियादी मकसद अफरा तफरी फैलाकर अवाम और मुसल्ला अफवाज के दरमियान तसादुम को हवा देकर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना था। तर्जुमान के मुताबिक कौमी हम आंगी और इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने में नाकाम होने के बाद इस साजिश के मनसूबा साजों, सहूलतकारों और पुरतशद्दुद कार्रवाइयां करने वालों ने मुसल्ला अफवाज और रियासत के खिलाफ नफरत की एक मजमूम मुहिम शुरू की। शरपसंद अनासर ने बयानिया को तोड़ बरोड़ कर शर्मनाक तरीके से खुद को बरीउज़्ज़मा करार देने और इल्ज़ाम रियासती इदारों पर डालने की भी कोशिश की। इन्हीं वजूहात की बिना पर 9 मई के सानिया के मनसूबा साजों, सहूलतकारों और करने वालों के साथ ना कोई समझौता हो सकता है और ना ही कानून की धज्जियां उड़ाने की इजाज़त दी जाएगी। 9 मई के असल मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाना इस बात को यकीनी बनाना है कि मुस्तकबिल में कोई भी हमारे हीरोज़ की यादों और हमारे इत्तेहाद की अलामतों को इसी तरह के गलत तर्ज अमल के जरिए बेहुरमती करने की जरूरत ना करे। तर्जुमान के मुताबिक आज के दिन पाकिस्तान की मुसल्ला अफवाज पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकई सालिमियत का दफा करने और पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों के मजमूम अजायम को नाकाम बनाने के अपने अजम की तजदीद करती हैं। हमारे शहदा और इनके खानदान पाकिस्तान का फख्र है। पाकिस्तान की मुसल्ला अफवाज अपने वकार और इज्जत को हर कीमत पर बरकरार रखने का अहद करती हैं। पाकिस्तान की मुसल्ला अफवाज का पाकिस्तानी अवाम के साथ बहुत खास रिश्ता है। आइए आज पाकिस्तान को कमजोर करने की साजिशों की पुरजोर मजम्मत करने और अपने प्यारे मुल्क की खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए काम करें। ये जी ISPR का स्टेटमेंट था और MQM ने भी कहा जी मजम्मती करारदाद हम इसके ऊपर लाना चाहते हैं। और दूसरी जानब खबर ये थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो लोग हैं उनके ऊपर छापे भी मारे जा रहे थे, लेकिन कश्मीर में एक वाकया हुआ है। डुडियाल से ये रिपोर्ट हुआ और कश्मीर में और जगहों पे भी एहतजाज हो रहा है। अच्छा, उसकी कुछ रीज़न हैं जो मैंने कुछ जो हमारे कश्मीर के सीनियर साफ़ी हैं उनसे मैंने बात की तो उन्होंने भी कुछ चीज़ें बताई। उन्होंने कहा एक तो ये है कि यहाँ पर कोई भी हुकूमत टिक नहीं पा रही। सबसे पहले जो है वो क्यूम न्याजी वज़ी अजम बने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, एक साल के बाद तनवीर इलियास बने, 9 माह के बाद जो है वो अनवारुल हक बन गए। और ये जो एक स्टेबिलिटी नहीं आ रही उसकी वजह से बड़ी बेचैनी है आज़ाद कश्मीर के अवाम में। महंगाई को लेकर और बिजली की बढ़ती हुई कीमतों को लेकर वहाँ पर तश्वीश है। वो ये कहते हैं कि बिजली, क्योंकि जो पानी है वो कश्मीर से आ रहा है तो यहाँ पर बिजली प्रोड्यूस करके पूरे पाकिस्तान को बिजली दी जाती है, तो उनका मुतालबा ये है कि उनको बिजली उसी कीमत पर दी जाए जिस कीमत पर वो बनती है, उनसे मुनाफा ना लिया जाए, कॉस्ट टू कॉस्ट उनको बिजली प्रोवाइड की जाए, उनके बिल कम किए जाए, ये उनका मुतालबा है। इसी तरह वो आटे के बारे में, गंदम के बारे में, दीगर चीज़ों के बारे में भी अपने मुतालबात करते हैं वहाँ के लोग। तो ये मुतालबात जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं और एहतजाज का सिलसिला भी बढ़ता चला जा रहा है। डुडियाल में जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर ने पुलिस के साथ मिलकर एहतजाज करने वालों के ऊपर कुछ लाठीचार्ज किया, कुछ आंसू गैस की वहाँ शेलिंग हुई, उसके बाद लोगों ने घेर लिया। बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने आकर वहाँ टॉर्चर किया, पुलिस को भी टॉर्चर किया, असिस्टेंट कमिश्नर को टॉर्चर किया, उनके कपड़े भी फाड़ दिए और कुछ ऐसे मनाजिर या कुछ ऐसी चीज़ें वहाँ पर हुई जो मेरे ख्याल में भी रिपोर्ट नहीं करनी चाहिए। लेकिन आज़ाद कश्मीर के अंदर लोगों का गम व गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है और नॉर्मली नेशनलिस्ट हैं इनके बारे में जो मुझे जर्नलिस्ट कह रहे हैं कि ये नेशनलिस्ट हैं और इनकी तादाद लगातार बढ़ रही है और बढ़ने की वजह यह है कि वहाँ पर जो हुकूमत है वो स्टेबल नहीं हो पा रही, चीज़ें स्टेबल नहीं हो पा रही और स्टेबिलिटी ना होने की वजह से, इस्तेहकाम ना होने की वजह से बेचैनी बढ़ रही है लोगों के अंदर और लोग जो नेशनलिस्ट हैं उनको ज़्यादा ज्वाइन कर रहे हैं, उनके एहतजाज को ज़्यादा ज्वाइन कर रहे हैं। जमात इस्लामी के लियाकत बलोच साहब ने स्टेटमेंट दिया है कि अब कोई फैसल मस्जिद के मीनार पर चढ़कर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा तो उसे कोई नहीं मानेगा।
फिर एक शहबाज गिल साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रानुमा, वो ये कह रहे हैं कि अब ये खान को कत्ल करना चाहते हैं, अगर आपने ये किया तो फिर कौम जाने और आप जाने। फिर सेनेटर ओन अब्बास बप्पी, उन्होंने कहा कि आज हमारे आज़ाद पाकिस्तान को मकबूजा पाकिस्तान बना दिया गया है कि आज हम अपने प्यारों के लिए दुआया तकरीब भी नहीं कर सकते, हमसे राय के हक की आज़ादी भी छीनने की कोशिशें की जा रही हैं, आज सुबह से ही हमारे घरों के बाहर 100-100 पुलिस वाले खड़े कर दिए गए हैं। मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर ने कहा कि हमें पहले टीवी पर दिखाया गया कि ये भी मुलव्वस है, वो भी मुलव्वस है, फिर जब इनमें से जिस जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो पाक साफ हो गया। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये एक बड़ा अहम नुक्ता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन उठा रहे हैं। वो ये कहते हैं कि जिस जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो कैसे 9 मई से बरी जिम्मा हो गया। हाउ इज इट पॉसिबल? कानून तो फिर अमलदारी होती है ना, अगर एक आदमी ने जुर्म किया है तो वो एक दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ले तो जुर्म कैसे खत्म हो जाएगा? जुर्म पे तो उसको पकड़ के अंदर डालना चाहिए और उसको सजा मिलनी चाहिए। ये नुक्ता सारे के सारे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन हैं वो भी उठा रहे हैं। मुजीबुर्रहमान शामी साहब ने कहा कि पहले सियासतदान आपस में लड़ते थे तो मार्शल लॉ लग जाता था, अब मार्शल लॉ भी मुल्क को नहीं बचा सकेगा, सब मिल बैठने का एहतमाम कीजिए। ये मुजीबुर्रहमान साहब कह रहे हैं, तो उसके लिए ज़रूरी ये है, मुजीबुर्रहमान शामी साहब बड़े जीरक जर्नलिस्ट हैं, कि मैंडेट जो है जिन्होंने चोरी किया वो पहले उसको छोड़ दें और फिर सारे मिलकर बैठें और फैसला करें कि मुल्क को आगे कैसे बढ़ाना है। नाज़रीन, और भी चीज़ें आपको रिपोर्ट करेंगे अगले वीलॉग में, अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।